वेलकम टू लाइफ स्टाइल एंड डिलाइट, जहाँ मिले आपको सब कुछ एक साथ। ब्यूटी जहाँ हुस्न से मिलती है खुद एतमादी, हेल्थ जो कि सेहत जो रूह को सुकून दे, फैशन जो आपकी शख्सियत का इजहार करे, डेकोरेशन सजावट जो हर कोना रोशन करे, कुकिंग और पकवान जो हर निवाले में जायका दे। ये एक ऐसा चैनल जिसमें मिले आपको सब कुछ एक साथ और ज़िंदगी को बनाए और भी खूबसूरत। ये है आपकी दुनिया, लाइफ स्टाइल एंड डिलाइट। लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ शाजी। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि बहुत अच्छे से होंगे। जी दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही कॉमनली यूज़ होने वाली एलर्जिक मेडिसिन सॉफ्टिन टैबलेट जो कि 10 मिलीग्राम के होती है। तो आज हम इसके बारे में आपको बताएंगे। अगर आपको बार बार चेकन आती है, नाक बहना है शुरू हो जाता है या फिर आंखों में जो है ख़ारिश होती है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो चले जानते हैं कि ये टैबलेट किस लिए यूज़ होती है और कैसे काम करती है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, मेरी वीडियो को स्किप नहीं करना, मुकम्मल देखना है। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे आइकॉन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको सबसे पहले फ्री में देखने को मिले। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक प्यारा सा थम्स अप। जी दोस्तों, सॉफ्टिन टैबलेट असल में एक जो है एंटी हिस्टामाइन मेडिसिन है, जिसका मेन जो चीज़ है या जो वर्क करता है वो करता है लोराटाडाइन होता है, जो कि ये बॉडी में जो है हिस्टामाइन नाम के केमिकल को ब्लॉक करता है जो एलर्जी के सिम्टम्स के सबब को बनाता है, तो उसको ये ब्लॉक कर देता है। इसके अलावा ये टैबलेट ज़्यादातर उन प्रॉब्लम्स के लिए यूज़ होती है। किसके लिए यूज़ होती है? जो सेशनल एलर्जी यानी कि डस्ट, पोलन एलर्जी और चेनकिन यानी कि स्नीजिंग, नाक बहना, आँखों में पानी और खुजली, स्किन एलर्जी, इन सब चीज़ों के लिए ये सॉफ्टिन जो है बेस्ट है क्योंकि जैसे कि आपकी छींकें और नाक बहना कम करता है। इसके अलावा ये जो है आइस और वाटर आइस के लिए जो है ये बेस्ट है कि अगर आंखों में खुजली हो रही है, पानी आ रहा है, तो उसको भी ये कम करता है। ज़्यादातर जिनको नींद नहीं आती है और वो बाकी एलर्जी मेडिसिन यूज़ करते हैं, तो उन सब के मुकाबले में ये जो है सॉफ्टिन बेस्ट है। तो ये सॉफ्टिन जो है ज़्यादा वो भी नहीं है, 10 मिलीग्राम की है। ज़्यादा मिलीग्राम की टैबलेट भी यूज़ नहीं करनी चाहिए क्योंकि ज़्यादा आप करते हैं तो फिर वो आपके गुर्दे में भी इफ़ेक्ट करती है। बाकी जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है वो अपने डॉक्टर से मशवरा करें, फिर इसको यूज़ करें। ये मैंने एक नॉर्मल जो है इंफॉर्मेशन आपको दी है कि जिन लोगों को मैंने ऑब्ज़र्व किया, बल्कि ये मैंने ख़ुद यूज़ की है, तो इसलिए मैं आपको ये रिव्यू दे रही हूँ कि मुझे जो ये चीज़ें प्रॉब्लम थी तो मेरी वो प्रॉब्लम जो है इससे ठीक हो गई। तो इसलिए मैंने सोचा कि आपको भी मैं रिकमेंड करूँ। लेकिन अगर जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है वो अपने डॉक्टर से मशवरा करें, उसके बाद भी जो है कोई भी मेडिसिन हो, चाहे ये हो या कोई, उसके बाद जो है वो अपनी मेडिसिन को जारी रखें और यूज़ करें। तो देखा दोस्तों आपने, मैंने इसका एक छोटा सा व्यू दिया कि ये किस तरह इस्तेमाल की जाती है, इसका मकसद क्या है और किन लोगों के लिए बेस्ट है। तो इसको जो है आप इस्तेमाल कीजिएगा, लेकिन जैसे कि मैंने बता दिया कि सेंसिटिव स्किन वाले अपने डॉक्टर के मशवरे के बग़ैर ना इस्तेमाल करें। बाकी जो आम जैसे कि मैं हूँ, मैंने भी इसको यूज़ किया, मुझे भी ये चीज़ें थी कि छींकें आती थी और नज़ला होता था और स्किन मुझे एलर्जी बहुत ज़्यादा है, डस्ट की वजह से मुझे एलर्जी हो जाती है। तो इसलिए मैं ये सॉफ्टिन जो है यूज़ करती हूँ, लेकिन ज़्यादा यूज़ नहीं करती। हफ्ते में से 3 दफ़ा मैं ये टैबलेट खा लेती हूँ क्योंकि ये ज़्यादा पावर की नहीं है, सिर्फ ये 10 मिलीग्राम की है। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो दोस्तों और फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलें दोस्तों, चलती हूँ, दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। इंशाअल्लाह फिर आऊँगी एक अच्छी और नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।